अभी शुरुआत हो गया है शायद। देखो ऐसे 10 बार करना है। 1 2 3 सनलाइट में 3 सुबह 4 5 6 7 8 9 10 ऐसे राइट साइड में 10 बार, ऐसे लेफ्ट साइड में लेफ्ट हैंड में 10 बार देना है। ठीक है। जब भी आप ट्रीटमेंट देते हो ना तभी आप एक काम करो, आप घर में जो यूज़ करते हैं कोकोनट ऑयल और मस्टर्ड ऑयल उसको लीजिए और हो सकता है तो सुबह धूप में उसको इस्तेमाल कीजिए ताकि बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा जो मसाज में। फिर मैं दोहरा रहा हूँ, उसको रिपीट कर रहा हूँ। वो जो मैं जो अभी लिया हूँ आप देख सकते हैं, वो है मस्टर्ड ऑयल। उसके साथ थोड़ा वो जो क्या हम बोलते हैं लहसुन बोलते हैं उसको, गार्लिक उसको मिला दिया हूँ थोड़ा गर्म करके, हल्का सा, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। उसको यूज़ करता हूँ, इस्तेमाल करता हूँ। और एक बार रिपीट कर देता हूँ, एक बार देख लीजिए कैसे पूरा क्लियर तरीके से ऐसे करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ऐसे 10 टाइम्स लेफ्ट साइड में देना है। थोड़ा सा हल्का सा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर 1 मिनट का गैप देंगे। जैसे कि आप कैलकुलेट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, नहीं तो स्टॉप वॉच में 1 मिनट देख सकते हैं। 1 मिनट छोड़ दिया करें और कोशिश करें कि करेक्ट से देना है कैसे और उसको कंसिस्टेंटली दे के जाना है, क्योंकि कंसिस्टेंसी का रिज़ल्ट दिखने को मिलता है। तो आप कंसिस्टेंटली अप्लाई करें और उसके बाद फीडबैक दीजिए क्या होता है। आप कंसिस्टेंट नहीं होंगे तो रिज़ल्ट पता नहीं चलेगा। तो शायद 30-40 सेकेंड चला गया होगा और 20 सेकेंड बाद और एक बार मैं रिपीट करके अच्छे से दिखा दूँगा कैसे करना है, क्योंकि अभी हमारा 6 टाइम्स हुआ है और 4 टाइम्स देना है जानवी को। ऐसे देखो 1 मिनट हो गया, ऐसे शुरुआत करो। देखो ऐसे अंगूठा लगेगा, अंगूठा का बहुत इस्तेमाल करो। जैसे कि ऐसे 1 2 3 4 5, मेरा पोजीशन देखो कैसे मैं बैठा हूँ। 5 6 7 8 9 10 ऐसे लेफ्ट साइड में देखो अंगूठा का यूज़ हो रहा है। अंगूठे का यूज़ करो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 बस हो गया। अभी 60 सेकेंड इसको रिलैक्स करने दो। उसके बाद और जो 3 रिपीटेशन मेरा बाकी है मैं वो करूँगा, लेकिन आप हर दिन कीजिए उसको। तो अभी तो विंटर का सीज़न चल रहा है, उसको स्किप मत करना, ज़रूर करना। सनलाइट जो धूप है, देखो कड़ी धूप, सुबह का जो धूप है वो इतना जोर नहीं होगा। वो धूप में मैं उसको दिखाता हूँ पूरा नेकेड बॉडी में, देखो उसको रखा हूँ ताकि सनलाइट का प्रभाव पड़ेगा। और जो बोन हमारा जो विटामिन डी का प्रिपरेशन होता है बॉडी में वो होगा। वो भरपूर विटामिन डी मिलता है हमारा सनलाइट, जितना हमारा फूड से नहीं मिलता है। तो सनलाइट को एक्सपोज दो। ऐसे बोलते बोलते आपको शायद 1 मिनट बीता हुआ होगा। तो देखो वो कितना आराम से एंजॉय कर रहा है सनलाइट को। आप ऐसे बच्चे लोग को ज़रूर वो जो मस्टर्ड ऑयल है घड़ा में जो पड़ा होता है उसको बना के लाइए, 1 लीटर रखिए और इस्तेमाल कीजिए हर दिन। विंटर सीजन में कोई भी एक दिन स्किप मत कीजिए, क्योंकि कोल्ड कफ वो भरा रहता है छोटे बच्चों को। आजकल इम्यूनिटी कम रहता है, जैसा मेरा बच्ची को हुआ है। तो ऐसा मत कीजिए, स्किप मत कीजिए। बहुत कम खर्चा में चला जाए, नहीं तो मेडिकल जाएंगे ज़्यादा खर्च कराएंगे। देखो फिर मैं रिपीट करता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ऐसे लेफ्ट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ओके। ऐसे फिर 1 मिनट का गैप देना है, ठीक है। और ऐसे कोशिश करो, सनलाइट जैसे हमारा एक नेचुरल चीज़ें मिलती है, ऐसे कोशिश करो कि इतना सारे प्लांट, देखो हमारा छत के ऊपर हम इतने सारे प्लांट रखे हैं, नीम से शुरू करके वो जो एलोवेरा का है, और जो सारे फूल, मंदार और ऐसे टगर और जितना सारे देखेंगे वो सब प्लांट से, तुलसी का प्लांट सब देख सकते हैं यहाँ पे भी पपाया का फ्रूट से बहुत सारे जो एलोवेरा, ऑक्सीजन प्रोवाइडिंग प्लांट्स को लगाओ जितने सारे बहुत।
हम पूरा फैमिली यहाँ पे सनलाइट लेते हैं सुबह। वो मेरा वाइफ देखो यहाँ पे बैठ के काम कर रहे हैं। ऐसे सब हम करते हैं, सनलाइट को मिस नहीं करते हैं। वो स्पेशली विंटर सीजन में वो बहुत ज़रूरत है बॉडी के लिए, तो मत करो। जैसे देखो दिशा कैसे पूरा एंजॉय कर रहे हैं सनलाइट को, देखिए पास में देखिए वो पूरा एंजॉय कर रहा है। हमारा जो वो सो गई है शायद, उसको अच्छा लग रहा है। और हमारा जो प्लांटेशन हुआ है छत के ऊपर वो कैसे लग रहा है, देखिए वो जो पेड़ है ना पपाया का पेड़, देखिए कितना अच्छा अच्छा बंडा निकला है। पूरे छोटे जगह में हुआ है। तो ठीक है, अभी जो हमारा बाकी है और 2 ठो फिर एक बार देखो तो अच्छे से इस्तेमाल करता हूँ, ट्रीटमेंट देता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये अंगूठे का इस्तेमाल मत से करो, पूरा यूज़ करो, उसका बहुत प्रभाव है। ऐसे लेफ़्ट साइड में करने में लेफ़्ट साइड का अंगूठा का इस्तेमाल करना मत भूलो, क्योंकि वो सारे जो सेंसेशन जो नर्व को चाहिए वो देते हैं। 3 4 5 6 7 8 9 10। अभी 10 ऐसे 7 बार हो गया, 8 बार और 2 बार बाकी है। 1 मिनट गैप के अंदर मैं करूँगा, लेकिन आप सबको अंत में मैं बोल के रहता हूँ, आप कभी मत भूलिए वो जो करना, स्पेशली इन विंटर। यू नेवर फॉरगेट टू डू ऑल दिस इन विंटर। दिस इज वेरी स्पेशल थिंग्स you shouldn't miss, because if you'll miss this you'll suffer a lot, because immunity system will not develop in the body of your baby easily. She or he will get cold and cough, for which he will suffer for a long time. इसके लिए आप बहुत परेशान होंगे। क्यों ऐसा होने देंगे? थोड़ा सा जो रूटीन वाइज वो उसको करते रहेंगे तो ऐसा वक्त दिखने को नहीं मिलेगा। शायद वो मेरा एक्सपीरियंस से मैं बोल रहा हूँ। मैं बहुत सारे ऐसे मेडिकल गया हूँ, वो थोड़ा वो वजह से भी बहुत फिट्स हो जाता है, कोल्ड कफ वजह से। ऐसा मत करने दो। वो मेरा रिक्वेस्ट है सभी को, जितने सारे ऑडियंस आप देख रहे हैं मेरे ये वीडियो को, वो तो ब्लॉग आपके पास पहुंचेगा, क्योंकि मेरा बेटी का है ना, वो ज़रूर सबको कुछ इंसाइट देगा, ताकि वो सब फॉलो करेंगे अच्छे रखने के लिए। फिर वो जो 2 बार बाकी है मैं कर लेता हूँ, आप देख लीजिए। आप सोचेंगे वो शायद नहीं करता है, नहीं, मैं पूरा कंप्लीट करता हूँ। 1 2 3 4 5 6, उसको थोड़ा पोजीशन सही रखो, 7 8 9 10। ऐसे लेफ्ट साइड में मैं स्पेशली बोलता हूँ आपको अंगूठा का यूज़ करना है। ऐसे यूज़ करो। 1 2 3, थोड़ा सा वो सोया था उठ गया, 4 5 6 7 8 9 10। ऐसे वो लास्ट टाइम में करूँगा, जो 10 टाइम्स कंप्लीट हो जाएगा और उसको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत आराम लगेगा। वो स्पेशली जो सर्कुलेशन के लिए और ऑक्सीजन प्रोवाइड के लिए, ब्लड को सर्कुलेशन और माइंड ब्रेन को ऑक्सीजन ज़्यादा प्रोवाइड होने के लिए मैं थेरेपी दे रहा हूँ। कॉस्टली थेरेपी है, लेकिन मैं करता हूँ ताकि वो बहुत लोगों के पास पहुँचे, उसको फ़ायदा मिले, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले, भरपूर फ़ायदा ले उस वीडियो का। हम तो वीडियो बना दिए, लेकिन आपको फॉलो करना बहुत इम्पोर्टेंट है, और जो बच्चे लोगों को भी बहुत फ़ायदा होगा। लास्ट टाइम में जो आपको देखा रहा हूँ, बार बोल रहा हूँ, हर एक अंगूठे का इस्तेमाल अच्छे से कीजिए, ताकि उसको बहुत अच्छा बेनिफिट हो। अंगूठा में बहुत कुछ है, जैसे यूज़ करें। 1 2 3, देखिए 4 कैसे मैं कर रहा हूँ, 5 6 7 8 9 10। बस ऐसे लास्ट टाइम जो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। पूरा आराम से कीजिए, ज़्यादा प्रेशर मत डालिए। हल्का सा प्रेशर रहना चाहिए, लेकिन ज़्यादा नहीं, इसे ज़ोर से नहीं। छोटे बच्चे हैं, जितना ज़ोर से देना है, जितना वो ले पाएगा, हल्का सा ऐसे दीजिए, उसको अच्छा लगेगा। ठंडा सर्दी जुकाम वो नहीं होगा। पर शायद मेरा लास्ट टिप वही रहेगा, जब उसको बेड में सुलाने के लिए आप जाते हो, तब बेड को अच्छा रखो, मतलब जो बेडशीट वगैरह हर दिन चेंज करो, ओके, साफ़ रखो। और क्या, और जो सैनिटी थोड़ा सा मेंटेन करके रखो, क्योंकि आपका जो इकोसिस्टम से एक प्रभाव रहता है, वही पड़ता है बेटा और बेटी के ऊपर, छोटे बच्चे के ऊपर। सो उसको ख्याल रखो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। और लास्ट टाइम मैं बोल देता हूँ, हर दिन जो बच्चे के लिए प्रेयर करते जाओ। हमारे तो सूर्यदेव है, तो सूर्यदेव को प्रणाम करो, वो तो अच्छा रखते हैं। और जो मानते हो तुम घर में, घर का जो देवा देवी तुम पूजा करते हो, उसको प्रेयर करते हो, हर दिन प्रेयर करते हो।
दिल से प्रेयर करता था एकदम बच्चा सुधरेगा और जो पीड़ा रोग वो चले जाए, सब कुछ ठीक हो जाए, ऐसा सोच के करो। खुश रहो, जितना भी दुख आता है, दुख तो आता रहता है, लेकिन हम उस दुख में और दुख ऐड नहीं करना है। हम अपने को सुख से कैसे रखना है, खुशी से कैसे रखना है, सुख कैसे देना है अपने आप को, बेटी को। हम खुश रहेंगे तो बेटी खुश रहेंगे और बेटा खुश रहेंगे। ऐसा सोच के हर वक्त खुश रहने का कला सीखो और सिखाते रहो। ऐसे बोलते बोलते थैंक यू गॉड, भगवान को दिल से धन्यवाद किया दूँगा। उसके बाद हर वक्त में उसका ब्लेसिंग मांग रहा हूँ। हम सभी का दिमाग अच्छे से चलाए ताकि हम सब ठीक ठाक जिए, क्योंकि दिमाग के सब चीज़ दिमाग से चलता है, इसलिए सबका दिमाग सही रहे, सब सुस्त रहे, सब खुश रहे। इतना कामना के साथ आपसे विरति लेता हूँ। थैंक यू, बाय, जानवी, बाय बाय।